मम्मा, हाँ बोल। आज आप कितने सुंदर लग रहे हो। अब क्या चाहिए तेरे को? अरे नहीं नहीं, कसम से आप सही में बहुत सुंदर लग रहे हो। देख मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं, मैं कोई खिलौने नहीं दिलाने वाली हूँ। अरे लेकिन वो तो फ्री में आ रहा है। मतलब कुछ चाहिए ही ना। बे मतलब माँ की झूठी तारीफ कर रही थी। बोलो क्या फरमाइश है? वो ना अपनी गली की तूतू ने बहुत सारे पपीज दे तो एक कुत्ता पर अपने घर लिया है। वाह बेटा, एक जानवर घर में कम नहीं जो दूसरा लिया हूँ मैं। हाँ मम्मा, आप जानवर थोड़ी हो। तेरी बात कर रही थी मैं। मम्मी मैं कुत्ता चाहिए सबके घर। अच्छा ठीक है, मतलब मान के लिया हूँ उसको। नहीं, कुत्ता नहीं ला सकते, लेकिन तू जरूर उसके साथ रोड पे रह सकती है। अरे मम्मी मैं कैसे? रोना बंद कर। और तूने होमवर्क किया? अब नहीं करती हूँ, मैं खाना नहीं खाऊंगी, मैं जा रही हूँ घर से बाहर।